कुछ दिनों से हो रही मूसलाधार वर्षा की वजह से किसानों की फसल बर्बाद हो गई, जिससे आक्रोशित किसानों ने गोवर्धन तहसील पर पहुंचकर तहसीलदार का घेराव किया, जिससे किसानों और तहसीलदार के बीच जमकर तू-तू-मैं-मैं देखने को मिली। बाद में उप जिलाधिकारी गोवर्धन ने फोन पर किसानों को आश्वासन दिया, तब जाकर किसानों का गुस्सा शांत हुआ। तहसीलदार को घेरे ये किसान और दोनों में जमकर होती नोक-झोंक। ये मामला है मथुरा की गोवर्धन तहसील के, जहां बरसात से नष्ट हुई फसल के मुआवजे को लेकर ग्रामीण तहसील पहुंचे और उचित मुआवजे की मांग की। किसानों ने आरोप लगाते हुए बताया कि जब तहसीलदार साहब से विधायक जी की बात कराई तो उन्होंने फलसों की जनता को बेवकूफ़ कह डाला, जिससे किसान आक्रोशित हो गए और तहसीलदार का घेराव कर डाला। बाद में जब इसकी जानकारी उप जिलाधिकारी को हुई तो उन्होंने किसानों को समझा बुझाकर शांत कराया और तहसीलदार को गाँव फलसों भेजकर किसानों के हुए नुकसान का आकलन करने भेजा। अच्छा, अभी जो आपने मजिस्ट्रेट की गाड़ी को रोका है, क्या मामला है, क्या किस लिए? ऐसा हम फलसों से आए हैं और हमने समस्या का यहाँ सुनाई एप्लीकेशन दे रहे थे इनके लिए। विधायक जी ने इनके लिए फ़ोन किया था, हम मौके पर वहाँ खड़े थे। इन्होंने बोला कि विधायक जी को फ़ोन करते ही कि मथुरा के लोग तो बेवकूफ़ हैं। इन्होंने हमें एप्लीकेशन दे रहे थे, हमारे एप्लीकेशन में इनक्वायर कर दिया, हम तुम्हारा एप्लीकेशन नहीं लेना। और हमारे साथ धानों की फसल नष्ट हो चुकी है और कोई सुनाई नहीं हो रही हमारी। कितनी फसल है, कितनी फसल? हमारा पूरा एरिया का हजारों एकड़ एरिया है, पूरे में जलमग्न हो रहा है। जलमग्न हो गया, जलमग्न हो गया है। न चारा है पशुओं के लिए, ना अन्न है, न कोई धान है, न कोई कोई भी फसल नहीं। एक मिनट में पूछूंगा तब बताइए जी। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मदन मोहन है जी। कहाँ के रहने वाले? फलसों के रहने वाले हैं साहब। अच्छा, यहाँ आए हैं आप, मजिस्ट्रेट की गाड़ी रोकी है, किस लिए रोकी है, क्या मामला हमने है? रोकी है साहब, हमारे यहाँ पूरा एरिया जलमग्न हो रहा है। पूरे इलाके में पानी भरा हुआ है, पूरी फसल नष्ट हो गई है। कितनी फसल है? कम से कम हजारों एकड़ ज़मीन है साहब। धान, बाजरा, ज्वार, सारी फसल नष्ट हो गई, चारा भी नष्ट हो गया। पानी बरसात से आया है? पानी बरसात और कुछ गोवर्धन ड्रेन से चल रही है साहब। गोवर्धन जी, अब भी पानी चल रहा है। बटन ड्रेन क्या पोजीशन है? बटहेन ड्रेन तो हमसे अलग पड़ती है, ये गोवर्धन ड्रेन का पानी है। अच्छा, गोवर्धन ड्रेन टूटने से पानी आया है? जी, बारिश से भी है, बारिश से ड्रेन से दोनों पानी चल रहे हैं। आज से नहीं, 20 साल से समय से चली है। काफी पानी भरा हुआ है, अब भी पानी चल रहा है। अच्छा, अभी क्या कहा था मजिस्ट्रेट ने जो आपने गाड़ी मजिस्ट्रेट ने रोकी कहा कि है? ये मथुरा के लोग तो बहुत बेवकूफ़ हैं, हम आपकी एप्लीकेशन कोई नहीं सुनेंगे। ग्रामीण आपसे तहसील पर मिलने गए थे, जिन्होंने आपसे उनकी समस्या ये थी ग्रामीणों की कि यहाँ पलसों में पानी भर गया है और पलसों में पानी की स्थिति इतनी विकराल है कि यहाँ पर लगभग 1200 हेक्टेयर का रकबा है, जिसमें से 1/4 रकबा इनकी फसलें चौपट हो गई हैं। धान इनने रोपा था तो 1/4 लगभग 300 हेक्टेयर, जिसको लगभग 400 बीघा कह सकते हैं, 1200 बीघा रकबा जलमग्न हो गया है। और इनके यहाँ जलमग्न की स्थिति ये है कि मंदिर की दीवार तक गिर गई है, लोग घरों से पानी से होकर के गुजरते हैं। इसके साथ साथ इनका जो शमशान घाट है वहाँ भी पानी भरा हुआ है, लोग अपनी मुर्दे सड़क पर फूंकने के लिए बाध्य हैं। क्या आश्वासन आपने ग्रामीणों को आश्वासन दिया? इनके लिए ये है कि इस संबंध में शासी अभियंता जो ड्रेनेज के हैं उनको पत्र लिखा जाएगा, कॉपी उसकी जिलाधिकारी को भेजी जाएगी, ताकि पलसों से पाडल वाली रास्ता की साइड में पक्की नाली निकालकर भरतपुर फीडर में पानी का अगर निकास हो जाए तभी इनकी समस्या का स्थायी समाधान है, वरना ये लोग प्रतिवर्ष इसी प्रकार की प्राकृतिक आपदा से जूझते रहते हैं। क्या ग्रामीणों द्वारा बताया गया कि आपसे मिलने जाते हैं वो और फिर आपके द्वारा अभद्र टिप्पणी कर दी जाती है, नहीं, जिससे देखो ये गुस्साइल हो जाती बात, है? इनकी पीड़ा ये है कि वास्तव में इनकी पीड़ा ये थी कि हमने इनसे कहा था कि हम तुम्हारे बारे में पत्राचार करेंगे, विधिवत इसका समाधान करेंगे। इनकी ये पीड़ा थी कि आप चल के देख लें, तो हमने कहा नहीं, मैं चल के भी देख लूँ। किसानों का कहना है कि बरसात के पानी से सारी फसल जलमग्न हो चुकी है, पशुओं का चारा तक नहीं बचा है, गांव में हर रास्ते पर पानी भर चुका है, जिससे बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। ऊपर से अधिकारी सुनने को तैयार नहीं है। जब हमारी बात गोवर्धन तहसीलदार से हुई तो उन्होंने बताया गांव पलसों के किसानों की करीब 1000 एकड़ से ज़्यादा फसल नष्ट हो चुकी है। वहीं मंदिर की दीवार गिरने से साथ साथ गाँव के शमशान में भी पानी भर चुका है, जिससे ग्रामीणों को बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इस एवज में जल्द से जल्द बरसात के पानी को भरतपुर फीडर के माध्यम से निकाला जाएगा, जिससे खेतों में भरा पानी निकल सके। जो कि किसानों का नुकसान होगा उनको उचित मुआवजा दिलाया जाएगा। मथुरा से इंडिया 1 टीवी के लिए हेमंत शर्मा की रिपोर्ट।